ये गाड़ी पलवल मानेसर हाईवे पर पलटी है। भैया ये कहाँ से गाड़ी लेकर आ रहे थे? हिमाचल से? हिमाचल से लेकर आ रहे थे? पंचकुला। कहाँ से? पंचकुला। पंचकुला। अच्छा, वहाँ से लेके आ रहे थे। डायरेक्ट वहीं से पैकिंग होकर आ रही है मटेरियल। ये पंचकुला से आ रही थी एप्पल का कंसाइनमेंट लेकर के। ये हाईवे है, ये पलवल एक्सप्रेस वे हाईवे है। भाई साहब डर तो लगता है यार ड्राइवर करने में। गाड़ी आप चला रहे थे क्या? वो चला रहा था। अच्छा चलो कोई नहीं यार, बच गया यार, यही बहुत है।